हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज की अपनी इस वीडियो में हम बात करेंगे सोलर इन्वर्टर्स और एमपीपीटी सोलर इन्वर्टर्स या फिर जो यूपीएस होते हैं, इसके जो फैंस हैं इसके बारे में, जो कि बहुत ज़्यादा नॉइज़ करते हैं। और अगर हम बात करें इसके, अब दो फैंस हैं तो इसके फैंस देखें बहुत ज़्यादा नॉइज़ कर रहे हैं। तो इसका हल क्या है, या इसके लिए हम कौन सा एक तरीका आज़मा सकते हैं, या इसके हल के लिए हम क्या कर सकते हैं, इस वीडियो में हम इसकी नॉइज़ को, इसका जो शोर है उसको कम करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि बाज़ इन्वर्टर्स ऐसे होते हैं जो कि कंटिन्यूसली फैंस को रन करते हैं। जैसे इसके साथ अब बैटरी अटैच्ड है, तो बैटरी अटैच्ड है और अभी सुबह का टाइम है, तो इसमें ये जो नॉइस आ रही है इसको हम कम किस तरह करेंगे, इसके हल के लिए हम इस वीडियो को बना रहे हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं कि किस तरह से हम इसको हल करेंगे। सबसे पहले आप देखें कि ये इन्वर्टर जो है, इसमें वो सेटिंग्स जो होती हैं जिसमें हम ऑटो मोड पे जो है फैंस को रन करें या फिर इसको ऑफ़ कर दें। मतलब चंद सेकंड्स में ये बाज़ इन्वर्टर्स में पॉलिसी होती है कि वो खुद ब खुद ऑफ़ हो जाते हैं। तो अब ये जैसे इन्वर्टर मैं आपको बता रहा हूँ, तो इसमें ये ऑप्शन मौजूद नहीं है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि सबसे पहले देखें, आपने चेकआउट करना है कि ये जो फैंस हैं क्या ये ठीक हैं, क्या इनमें खराबी तो नहीं। तो जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ कि ये जो मेरा नीचे वाला फ़ैन है इसमें प्रॉब्लम आ गई थी, तो अभी इसका जो शोर है काफ़ी ज़्यादा कम हो चुका है पहले की निस्बत, क्योंकि पहले ये बहुत ज़्यादा नॉइज़ कर रहा था। तो इसके लिए मैंने क्या तरीका आज़माया है, इसको आपने जिस तरह आप देखें इसके पेच वगैरह लगे हैं, इस बॉक्स को आपने उतार लेना है, यानी इसको आपने जब उतारना है इसको ऑफ़ करके टोटल आपने इसको ऑफ़ कर लेना है अपने पावर को, जहाँ से आप वापटा ले रहे हैं या फिर इसको सोलर से अटैच्ड है, तो इसको ऑफ़ करके तो आपने वो फ़ैन चेक करना है जो कि ख़राब है। तो जैसे अब ये नीचे वाला जो फ़ैन है इसमें बहुत ज़्यादा नॉइस आ रहा है बनिस्बत मैं आपको अगर चेकआउट करा सकूं, तो ये वाले फ़ैन्स की निस्बत इसमें नॉइस नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है नॉइस। तो ये जो डाउन है इसमें बहुत ज़्यादा जो है नॉइज़ आ रहा है, अभी भी आ रहा है, लेकिन पहले की निस्बत ये अभी कम है। तो आपने इसको सबसे पहले मैंने जैसे बताया इसको ओपन करना है ऑफ़ करके, तो इसको ब्लोअर या किसी चीज़ की मदद से आपने इसको साफ़ करना है। जैसे सब वीडियोस में बता रहे हैं, ये तो एक बेसिक सा तरीका है कि आपने इसको जो है ब्लोअर के साथ या हवा के साथ तेज़ प्रेशर से इनके जो फैंस हैं और अंदर से एक दफ़ा सफाई लाजमी करते रहें। मंथ में 1 या 2 दफ़ा इसको लाजमी जो है हवा के साथ इसको साफ़ करें। दूसरा जो मेरे इसमें फ़ॉल्ट आया था वो ये है कि इसके अंदर
मच्छर या फिर दूसरे मक्खियाँ वगैरह होती हैं, क्योंकि ये ओपन एरिया में लगा होता है बाज़ लोगों के अंदर, तो इसमें मच्छर और डस्ट वगैरह बहुत ज़्यादा आ चुकी थी, जिसकी वजह से इसमें बहुत ज़्यादा नॉइस आ रहा था। तो आपने मकसद यही है, इसको वाश इसको आपने सॉरी टू से इसको जो है आपने तेज़ हवा के साथ जो है ब्लोअर के साथ इसको आपने रूटीन के साथ मंथ में 1 या 2 दफ़ा आपने इसको साफ़ करते रहना है। तो एक तो ये बात होगी, इसकी जो है तकरीबन 100% से अभी अराउंड अबाउट 50% जो है इसकी नॉइस कम हो चुकी है। तो दूसरा इसका जो तरीक़ाकार है वो आप क्या कर सकते हैं, आपको मैं लाइव करके भी दिखाता हूँ, और आपका उसके लिए चंद सवाल भी होंगे कि क्या वो बेनिफिशियल है या फिर उसको करने से इन्वर्टर हमारे को कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी, या फिर इस तरह का कोई अगर इशू है तो हम क्या करें, इसको यूज़ करें या फिर रहने दें। तो दूसरा मेथड जो है उसको बताने से पहले मैं आपको एक और भी इसके लिए टिप दे दूं कि आप इसके फैंस को जो है रिप्लेस भी कर सकते हैं। जो है ये 12 वोल्ट और 0 पॉइंट राउंड अबाउट हाफ एम्पेयर जो है इनकी पावर होती है, हाफ एम्पेयर होता है, और ये 3 इंचज़ इस साइज़ में होते हैं। तो आप इनको रिप्लेस भी कर सकते हैं इसकी पिक्चर लेके, या फिर इसके मुताबिक जो है आपके इन्वर्टर के जो रिकमेंड फ़ैन होते हैं आप वो उसको भी रिप्लेस भी कर सकते हैं। अगर सफाई करने के बाद या फिर जो है डस्ट क्लीन आउट करने के बाद जो है इसका अगर आपकी वॉइस वैसे की वैसे ही रहे या ना उसको कोई फ़र्क पड़े, कुछ भी ना हो, तो आप इसका फ़ैन चेंज कर सकते हैं। इसके लिए एक और भी ऑप्शन यहाँ ऐड कर दूँ कि मैंने इसको जब ओपन किया था तो इसकी बैक इसको उतार के फ़ैन को उतारने के बाद जो है इसके पीछे एक स्टिकर सा लगा होता है, उसका ट्यूटोरियल या फिर उसकी वीडियो आप अलग से चेकआउट कर सकते हैं। वो भी एक बहुत ज़्यादा बेनिफिट देने वाला तरीका है। तो उसके अंदर मैंने जो है जब आप स्टिकर उतारेंगे एहतियात से, तो उसके अंदर आपने मशीन ऑयल या फिर ऐसा ऑयल जो होता है ग्रीस टाइप जो होती है, जो कॉइल्स में यूज़ हो या बैरिंग्स में यूज़ हो, आपने उसके थोड़ा सा लेके तो उसके अंदर ऐड कर दें और दोबारा से स्टिकर को ऊपर लगा दें, ताकि जो है ऑयल बाहर ज़्यादा ना आए। या सिर्फ इतना ही लगा दें 1 ड्रॉप्स लगा कर, तो उसके साथ भी बहुत ज़्यादा इसको बेनिफिट पहुंचता है। तो ये 2 चीज़ें हैं, एक ऑयल और जो है डस्टिंग, इसकी मेंटेनेंस के लिए बहुत ज़रूरी है। तो एक एक्स्ट्रा जो है टिप है, अगर मैं आपको एक दे दूं कि आप ये चेकआउट करें कि ये एक फ़ोम होता है, फ़ोम जो मार्केट में भी मिल सकता है। ये साइज़ चेक कर लें इस तरह। तो ये फ़ोम जो है आप इसको भी मैं आपको लगाने का एक तरीका सा बता देता हूँ। देखें, अब ये जो है ये ऊपर वाला फ़ैन, अगर हम इसकी बात करें तो जैसे मैंने आपको बताया है, इसमें इतना देखें कोई इतना शोर नहीं है ऊपर वाले फ़ैन में। तो जब हम जहाँ फॉल्ट है ये देखें, ये जब हम इसको ऐसे लगा देंगे तो इसकी साउंड में देखें 50% जो है इसकी साउंड में फ़र्क आ चुका है।
ये आप इसको हैंड फ्री लगा कर चेक कर सकते हैं कि कितना इसमें फ़र्क आया है। ये देखिए मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए मैंने इसको थोड़ा सा विंड के लिए, हवा के लिए इसको थोड़ा सा ऐसे कर दिया है, इसको अटैच नहीं किया। अगर आपने लगाना है तो यहाँ पर आप टेप लगा सकते हैं, थोड़ा सा इसको ऐसे ऊपर रहने दें ताकि ये हवा जो है ऊपर से कैच कर सके। और ये देखें यहाँ से इसका हवा का प्रेशर आना चाहिए, ऊपर से भी और नीचे से भी, ताकि इसके जलने का ख़तरा ना हो। नाश्ता इस तरह भी होता है कि आप इसको टोटल अगर ऐसे ब्लॉक कर देंगे, तो मैं आपको बताऊं, ये मैंने टोटल इसको ब्लॉक किया है तो इसका हवा का प्रेशर यहाँ कम हो चुका है। तो आपने इसको यहाँ जो है थोड़ा सा ऐसे अटैच करना है कि आपका थोड़ा इसमें हवा के लिए गुज़र सके यहाँ से हवा। तो ये थर्ड में ये दो मेन इसके प्रॉब्लम सॉल्व करने के तरीके हैं। एक तो मैंने आपको जो रियल मेथड है जो जिसमें आप इसको इसकी जो मेंटेनेंस होती है आप मंथ में 2 दफ़ा लाजमी करें। और दूसरा, अगर आपका फ़ैन बहुत ज़्यादा शोर कर रहा है तो उसके अंदर बैरिंग में ऑयल दें या फिर ग्रीस लगाएं, या फिर जो तीसरी ऑप्शन है आप फ़ैन को चेंज कर सकते हैं। और लास्ट में ऑप्शन जो मैंने आपको एक तरीकाकार बताया है ये है कि इसका जो फ़ोम का इस्तेमाल है आप इसको कर सकते हैं। और देखें कि अब ये नॉइस कितना कम हो चुका है, जो कि एक नॉर्मल इन्वर्टर्स या फिर कह लें कि इतनी साउंड तो लाजमी आती है जब ये पीक पे होते हैं, क्योंकि अभी इसके ऊपर लोड है, फैंस वगैरह या फिर जो भी बेसिक सी लाइट्स वगैरह ऑन है, और ये बैटरी को भी साथ चार्ज कर रहा है। तो बैटरी को भी साथ चार्ज कर रहा है। और वैसे भी इन जो इन्वर्टर होते हैं, बाज़ इन्वर्टर्स उनमें सेटिंग्स मौजूद नहीं होती, आप इसको जो है ऑफ़ नहीं कर सकते और करना भी नहीं चाहिए, क्योंकि ये जो अंदर मैकेनिक होता है ये इसके साथ प्रॉब्लम होगी। तो इसको जो है आप रनिंग में रहने दें। तो कम करने के लिए बस यही है कि आप इसको फ़ोन अटैच कर दें। ये देखें, अगर मैं फ़ोन को उतार के आपको बताऊं, ये नॉइस चेक कर लें, मैं करीब कर रहा हूं और ये देखें मैं अभी ये फ़ोन लगा है, और जब मैं इसको ये मैंने उतार दिया है, ये देखें कितना ज़्यादा इसमें अब नॉइस आ रहा है। तो जब हम दोबारा ये फ़ोन को ऐसे अटैच कर देंगे ये, तो देखें कि कितना ज़्यादा इसमें फ़र्क आ चुका है। तो जैसे ये हवा भी आ रही है ऊपर और नीचे भी, तो ये तरीक़ाकार है। इस तरीके से आप लोग जो हैं इसकी वॉइस को कम कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वाचिंग। अगर आपको कुछ इसके बारे में मालूमात और भी चाहिए तो कमेंट्स करें, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। थैंक्स फॉर वाचिंग, गुड बाय।